दोस्तों आप देख सकते हैं ये टाटा BS4 है बस। आप देख सकते हैं इसकी साउंड कैसी है। ये गाड़ी लोड पे बंद हो रही है, इसमें सवारी बैठ रही थी इस गाड़ी में, तो ये बंद हो जा रही थी और धुआं दे रही थी, ब्लैक धुआं दे रही थी और खटपट की इसमें आवाज़ आ रही थी। आप देख सकते हैं इसकी वायरिंग हमने देखी है, जली हुई निकली है सारी वायरिंग। आप देख सकते हैं, आप देख सकते हैं आवाज़ कैसी कर रही है वायरिंग हिलाने पे। हम इसकी वायरिंग निकालते हैं और फिर आपको दिखाते हैं पूरी कंप्लीट करके। रेस पूरी ले रही है मगर धुआं दे रही है गाड़ी और आवाज़ बहुत गंदा कर रही है। हम आपको दिखाते हैं कि कैसे वायरिंग होती है इसकी BS4 की इंजेक्टर वायरिंग। दोस्तों आप देख सकते हैं हमने इसकी वायरिंग BS4 की खोल ली है पूरी इंजेक्टर वाली। ये हम बना रहे हैं नई, इसके तार जले हुए निकले थे। आपको दिखाते हैं कहाँ से जले हुए थे। यहाँ से जली हुई थी ये वायरिंग पूरी। आप देख सकते हैं ये वायरिंग जली है, ये जली हुई है पूरी। इस साइड के लिए भी, इस साइड के लिए हम इसको बनाते हैं और फिर फिट करते हैं गाड़ी में। फिर आपको दिखाएंगे कि गाड़ी की साउंड चेंज हुई है, धुआं देना गाड़ी ने बंद किया है या नहीं किया। फ़िलहाल फॉल्ट इसी से ही है, वायरिंग से इसका। तो इंजेक्टर में इसके करंट जा रहा था मगर दोनों नेगेटिव पॉजिटिव जो होते हैं, जो करंट जाता है वो इसमें एक साथ जा रहा था। तो सेंसर इसका जो इंजेक्टर सेंसर लगा होता है इंजेक्टर के ऊपर, वो सेंसर शॉर्ट हो गया था, शॉर्ट हो रहा था। इसी वजह से ये काला धुआं फेंक रही थी गाड़ी और लोड पे रेस छोड़ जा रही थी, लोड पे और ज़्यादा धुआं फेंक रही थी। हम ये वायरिंग खोल रहे हैं। आप देख सकते हैं सब जली हुई निकल रही है वायरिंग। हम इसको पूरी बना लेते हैं फिर दिखा। दोस्तों आप देख सकते हैं ये हमने वायरिंग खोली है, इसमें एक जगह और फॉल्ट निकला है। ये तार जला हुआ है, कट गया है, ये टच होते होते इसमें शॉर्ट हो रहा था, इस वाले तार में चिपका हुआ निकला है ये तार। ये दूसरे इंजेक्टर का है, ये तीसरे इंजेक्टर का है। आप देख सकते हैं ये दोनों चिपके हुए निकले हैं, इतने पे निकले हैं। इसीलिए गाड़ी हंटिंग कर रही थी, धुआं मार रही। दोस्तों आप देख सकते हैं हालांकि हमने वायर नहीं बना ली है, पूरी कंप्लीट करके हमने ये वायरिंग डाल दी है। आप देख सकते हैं पूरी कंप्लीट बनाई थी, हमने डाल दी है। इसका बड़ा सॉकेट ऊपर पहुंचा दिया है, हमने पूरी वायरिंग बना ली है। आपको हम दिखाते हैं हमने कैसे बनाई है, कैसे फिट करी है। बन तो गई है फिलहाल। देख सकते हैं हमने इधर टाई बेल्ट का इस्तेमाल करके इधर ये सारे इंजेक्टर वाली ये सब वायरिंग बना दी है और इधर बैक वाली भी इसकी पहुंच गई है, लड़का लगा रहा है। अगर हम आपको बनाते पे दिखाते तो बहुत लंबी वीडियो हो जाती, इसीलिए हमने डालने के बाद में दिखाई है आपको। आप देख सकते हैं वायरिंग तो बन गई है फुल तरीके से। अब हम इसको स्टार्ट करते हैं गाड़ी को। आप सोचते होंगे कि ये वायरिंग बन के आई कंपनी से, ऐसा कुछ नहीं, हमने हाथ से बनाई है। दोस्तों स्टीयरिंग पे बैठ गए, हम करते हैं गाड़ी को स्टार्ट। चेक लाइट तो आ गई है, पहले तो फ्लैश बंद करें मोबाइल की।
दोस्तों आप देख सकते हैं गाड़ी हो गई है, स्टार्ट करते हैं गाड़ी को। गाड़ी स्टार्ट होने के बाद में रेस नहीं ले रही थी दोस्तों, तो स्पीड मीटर को हम निकालते हैं। जो स्पीड मीटर है इसका, उसको हम निकालते हैं, दूसरा लगाते हैं उसकी जगह। हमने स्पीड मीटर मंगा लिया है, ये है। इसके तार बार सब कटे पटे पड़े हैं, आप देख सकते हैं। दोस्तों आप देख सकते हैं हमने जो दूसरा स्पीड सेंसर मंगाया था वो लगा दिया है। जो इसका पहले वाला था उसका सेंसर भी ख़राब हो गया था, और ये वायरिंग में लटका रखी है, कोई नहीं इससे। अब गाड़ी को स्टार्ट करते हैं, देखते हैं खटपट की आवाज़ आती है, धुआं देती है या नहीं देती है। हमने इग्निशन को कर लिया है ऑन। अब करते हैं गाड़ी स्टार्ट। आप देख सकते हैं गाड़ी बिल्कुल ओके है, और धुआं भी आप देख सकते हैं। अब धुआं भी नहीं दे रही है गाड़ी हो गई है बिल्कुल ओके। दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में।